तो गाइज आप लोगों को ये तो पता होगा, जो हम यॉर्निंग करते हैं यानी कि जो हम जमाइयाँ लेते हैं वो कॉन्टेजियस होती हैं। यानी कि अगर कोई हमारे सामने, हमारा कोई फैमिली मेम्बर या फिर कोई इंसान, 3-4 लोग हमारे सामने जमाई ले रहे हैं तो उनको देख के हमारा भी जमाई लेने का मन करने लगता है। लेकिन क्या आपको ये पता है कि सिर्फ इंसान को ही इंसान की जमाइयाँ कॉन्टेजियस होती हैं? ऐसा देखा गया है कि कुत्ते भी इंसान को देख के, या फिर अगर 4-5 कुत्ते उसके सामने जमाइयाँ ले रहे हैं तो उसको भी जमाई लेने का मन करने लगता है। या फिर अगर आप देखो कि आप अगर कुत्ते के सामने जमाइयाँ ले रहे हो तो देखोगे कि वो भी जमाई लेगा। इसको देखा गया था, एक रिसर्च में हुआ था 2020 में फरवरी के अंदर, जिसमें ये पाया गया कि कुत्ते भी यॉर्निंग को लेके कॉन्टेजियस होते हैं। क्या क्या हो रहा है यार।